ये है बायां पक्षी, जिसका घोंसला अगर मादा को पसंद नहीं आया तो मादा उसे छोड़कर चली जाती है। लेकिन क्यों? दरअसल ये पक्षी मादा को इम्प्रेस करने के लिए घोंसला बनाता है, जिसमें ये सबसे पहले पेड़ की डाली पर घास की पतली पतली पत्तियों से आधा घोंसला तैयार करके मादा को आवाज देकर बुलाता है। फिर मादा आकर उस घोंसले को ध्यान से देखती है। यदि उसे घोंसले का डिजाइन और लोकेशन पसंद आई तो वह नर को पूरा घोंसला बनाने की अनुमति दे देती है, और पूरा घोंसला बनने के बाद अगर मादा को पसंद आता है तो वह नर के साथ शादी करके उसमें अंडे दे देती है। लेकिन अगर मादा को घोंसला पसंद नहीं आता है तो वह तुरंत उस नर को छोड़ देती है और दूसरे नर के पास चली जाती है। इस नर पक्षी के लिए 1 लाइक तो बनता है।